हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए, हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये बैक साइड है, ये पीठ है, और ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं ये खांसी का पॉइंट है। ये 1 पॉइंट 2 3 4 5 6 ये 7, ये पीठ का 7 पॉइंट है। अब मैं आपको जो है पेट का पॉइंट बताता हूँ। ये आप देख सकते हैं आगे का साइड है, ये जो सीना है यहाँ पे जो है 6 पॉइंट है, 1 2 3 4 5 6। और लेफ़्ट हैंड पे जो बाएं साइड है, बाएं हाथ है, और हाथ पे 2 पॉइंट है। 1 पॉइंट ये है और 1 पॉइंट ये है। यहाँ पे आपको जो है कप लगाना है, और पैर पे 2 पॉइंट है। ये जो है लेफ़्ट साइड पैर का ये पॉइंट है, और 1 पॉइंट ये पॉइंट है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपको कप लगाना है। कट लगाने से पहले जाइलोकेन 5% क्रीम मल दें और फ़ौरन कप लगा दें। इस तरह करने से जिल्द सुन्न हो जाएगी और बच्चे बड़े को तकलीफ़ कम होगी। हिजामा लगाने के लिए ज़रूरी है दास्ताने, रेजर ब्लेड और हिजामा कप। कट लगाने वाली जिल्द को अच्छी तरह साफ़ कर लें। बाल हो तो सेफ्टी रेजर से साफ़ कर दें, वरना कप नहीं पेस्ट होगा। कप, दस्ताने, रेजर ब्लेड मरीज को एक बार इस्तेमाल करें और इसे कूड़े में डाल दें। किसी और मरीज को इस्तेमाल न करें। किसी और मरीज को इस्तेमाल करने से हेपेटाइटिस बी और सी और HIV एड्स लगने का खतरा है। हिजामा खाली पेट सुबह में लगवाएं। खाने के 4 घंटे बाद भी हिजामा लगवा सकते हैं। हिजामा कप को जिल्द पर पंप करने के बाद 5 मिनट तक चिपका रहने दें। ऐसा करने से जिस्म का खून जिल्द की सतह पर आकर जमा हो जाएगा और फिर उंगली की मदद से इसे अलग कर दें। जिल्द के उभरे हुए हिस्से पर थोड़े थोड़े फासले पर रेजर ब्लेड से हल्का हल्का कट लगा दें, लेकिन यह कट नसों और रगों के करीब न लगाएं। किसी नए मरीज को हिजामा लगाने से पहले उसे ज़हनी तौर पर तैयार कर लेना चाहिए। आम तौर पर हिजामा उन मकामात पर किया जाता है जहां बीमारी है। हिजामे से 100 बीमारियों का इलाज किया जा सकता है। हिजामा लगवाना इंसानों के लिए एक अजीब नेमत है। इसे झुटलाया नहीं जा सकता। मर्द हो या औरत को हिजामा का तरीका सीखकर इसके ज़रिए अपने घरों में इलाज करना चाहिए। इस वीडियो में बताया गया है बीमारी का पॉइंट, मरीज को हिजामा का कप कैसे लगाना है